ये सुरमुदी हाईवे है। इसके लिए ना गाड़ियों के लिए कोई सुविधा नहीं है। ये गाड़ी वाले का रात को 320 लीटर डीजल चोरी हुआ है। इसलिए सभी ड्राइवरों को भाई बोलता हूँ मैं कि पंप के बाहर भी सर्विस रोड पे गाड़ी नहीं लगाने का, उस पर भी डीजल चोरी हो जाता है। जिससे रोड का पैसा वसूल होगा ना, अच्छा मोटी कमाई होगा गाड़ियों वालों से। उनके लिए कोई होटल की सुविधा नहीं बनाई और कार वालों के लिए महंगे महंगे होटल बना दिए, लेकिन ड्राइवर के लिए कोई सुविधा नहीं है। ये हाल है अपने इंडिया का।